जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, इसमें आइस आ रही है, इसमें पूरे में आइस जम रही है और इसमें आइस नहीं जम रही है और रिटर्न भी नहीं आ पा रही है। तो हमारे टेक्नीशियन भाई ज़रूर बताएं इसमें क्या फ़ॉल्ट है, क्वार्टर के पाइप में क्यों बर्फ़ जम रही है। ये ब्लू स्टार का एसी है, ब्लू स्टार का एसी है।